हेलो फ्रेंड्स, मोनिका दिस साइड। आज हम लोग करेंगे वेरेंट। वेरेंट एक कनेक्टर है जर्मन में जिसका मतलब है ड्यूरिंग। ड्यूरिंग का मतलब होता है दौरान, यानी कि दो काम जब आपके साइमल्टेनियसली चल रहे हैं, इसका मतलब होता है वेरेंट जर्मन में। तो इसका रूल नंबर 1 क्या कहता है? वर्ब कम्स इन दी एंड, वो भी कॉन्जुगेटेड फॉर्म में। जो वर्ब है वो एंड में आती है, वो भी कॉन्जुगेटेड फॉर्म में आती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट कि दो सिचुएशन साइमल्टेनियसली हो रही है, when we have two situations and occurring simultaneously, right? दो काम साथ में चल रहे हैं। अब मैं एक एग्जांपल देती हूँ। फॉर एग्जांपल मैं बोल रही हूँ, जब मैं खाना खाती हूँ तो मेरा ब्रदर टीवी देखता है, या जब मैं पढ़ती हूँ मेरा ब्रदर गाने सुनता है। यानी कि दो काम साइमल्टेनियसली हो रहे हैं। अब वो दो काम आप खुद भी कर सकते हो, मतलब सब्जेक्ट सेम हो सकता है या सब्जेक्ट अलग भी हो सकता है। जैसे अभी मैंने एक लिया ब्रदर एंड आई, और मैं अब खुद की ही बात करूं तो जैसे जब मैं बुक पढ़ती हूँ, आई मीन उस दौरान, तो मैं गाने भी सुनती हूँ, राइट? जब मैं बुक पढ़ती हूँ तो मैं गाने भी सुनती हूँ। तो ये दो काम मैं साथ में कर रही हूँ, तो उसके लिए हम वेरेंट यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले ये दो तरीके से सेंटेंस स्ट्रक्चर होता है। तो पहला स्ट्रक्चर, पहले आता है वेरेंट, देन सब्जेक्ट, देन ऑब्जेक्ट, देन वर्ब। फिर क्या होता है? अगेन कॉमा, देन वर्ब, देन सब्जेक्ट, देन ऑब्जेक्ट। यानी कि वेरेंट में वर्ब एंड में आएगी, वो जो उसका सेंटेंस होगा, जिस सेंटेंस के साथ वेरेंट लगेगा उसमें एंड में आएगी। देन अगेन वर्ब से स्टार्ट होगा, फिर सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट। एंड अगर वेरेंट को हम सेकंड सिचुएशन में ले रहे हैं, मतलब वेरेंट बाद में यूज करें, तो पहला नॉर्मल सेंटेंस आएगा, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट कॉमा वेरेंट सब्जेक्ट प्लस ऑब्जेक्ट प्लस वर्ब। अब हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। पहला एग्जाम्पल है इश लेज़र साइटुंग। इसका मतलब है मैं न्यूज़पेपर पढ़ती हूँ। इज देह फैन, मैं टीवी देखती हूँ। तो अब आप क्या बना सकते हैं सेंटेंस? ये बनेगा ना कि जब मैं न्यूज़पेपर पढ़ती हूँ, मतलब उस दौरान, व्हेन आई रीड न्यूज़पेपर, उस दौरान मैं क्या करती हूँ? टीवी देखती हूँ। मतलब टीवी देखते हुए मैं न्यूज़पेपर पढ़ती हूँ। कहने का मतलब है दो काम आप साथ में कर रहे हो। तो वेरेंट इज साइटुंग लेज़र, देखो वर्ब एंड में आ गई। पहला मेरा सेंटेंस था इश लेज़र साइटुंग, तो मेरा लेज़र कहाँ आ गया? एंड में आ गया। वेरेंट इज साइटुंग लेज़र ज़ेह इश फैन, फिर मेरा कॉमा लगा, देन ज़ेह देन इश फैन। दूसरा सेंटेंस क्या है कि आपने मैं टीवी देखती हूँ जब मैं न्यूज़पेपर पढ़ती हूँ, मतलब उस दौरान। तो इज ज़ेह फैन, फिर वेरेंट लगाया मैंने, फिर वेरेंट जिसके साथ सेंटेंस के साथ लगा उसकी वर्ब एंड में चली गई। वेरेंट इज साइटुंग लेज़र। कहने का मतलब है अगर आप वेरेंट को सेकंड सेंटेंस में लगा रहे हैं तो पहला सेंटेंस नॉर्मल आएगा, एंड देन जो वेरेंट के साथ सेंटेंस लग रहा है उसकी वर्ब एंड में चली जाएगी। और मान लीजिए अगर आप वेरेंट से स्टार्ट कर रहे हैं तो उसकी वर्ब तो एंड में आएगी लेज़र, उसके बाद कॉमा के बाद वर्ब से ही स्टार्ट होगा। तो इज देह फैन वेरेंट इज साइटुंग लेज़र, या वेरेंट इज साइटुंग लेज़र ज़ेह इज फैन। हम एक और एग्जाम्पल देखते हैं। पहला सेंटेंस है माइन ब्रूडर स्टूडियट, मेरा ब्रदर पढ़ रहा है या पढ़ता है। इश पीला हम कंप्यूटर, मैं कंप्यूटर पे खेल रही हूँ। तो यानी कि आप क्या बोलेंगे? वेरेंट माइन ब्रूडर स्टूडियट, जब मेरा ब्रदर स्टडी कर रहा होता है, स्पीला इश हम कंप्यूटर, मैं कंप्यूटर में खेल रही होती हूँ। दूसरा सेंटेंस यही अगर मैं वेरेंट बाद में लगा देती हूँ तो इश पीला हम कंप्यूटर, मैं कंप्यूटर में खेलती हूँ जब मेरा ब्रदर स्टडीज कर रहा होता है। वेरेंट माइन ब्रूडर स्टूडियट, राइट? तो यानी कि आप वेरेंट कहीं भी लगा सकते हैं, और अगर आप शुरू में लगा रहे तो वर्ब बीच में, मतलब एंड में आएगी, देन कॉमा लगा के फिर वर्ब से सेंटेंस स्टार्ट होगा सेकंड वाला। तो वेरेंट माय ब्रूडर स्टूडियट स्पीला इश हम कंप्यूटर। देन थर्ड एग्जाम्पल, इज देह फैन, मैं टीवी देखती हूँ। माइने मुटर कॉक्ट, मेरी मदर खाना बनाती है। तो वेरेंट इज फैन ज़ेह, जब मैं टीवी देख रही होती हूँ, कॉक्ट माइने मुटर, मेरी मम्मा खाना बना रही होती है। दूसरा सेंटेंस माइने मुटर कॉक्ट, मेरी मदर कुक कर रही होती है। वेरेंट इज फैन ज़ेह, जब मैं टीवी देख रही होती हूँ, राइट? तो आप कोई भी सेंटेंस आगे पीछे लग सकता है क्योंकि दो काम साइमल्टेनियसली चल रहे हैं। तो आप वेरेंट यूज कर रहे हो ड्यूरिंग दैट पीरियड, मतलब जब मैं न्यूज़पेपर पढ़ रही होती हूँ तो सामने वाला टीवी देख रहा होता है, मतलब दो काम साइमल्टेनियसली हो रहे हैं, तो इसलिए हम वेरेंट यूज करते हैं और इसका मतलब ड्यूरिंग होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। थैंक यू वेरी मच, एंड प्लीज डू लाइक कमेंट एंड शेयर दिस चैनल। एंड अगर आप ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं तो आप जो नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं उस पर कॉल कीजिए। थैंक यू।